हेलो गाइस, जय माता दी, राम राम। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। मैं आप सभी की प्यारी गुंजन। तो आज जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, जिस तेल के बारे में मैं बात कर रही हूँ, उसे आज मैं डिटेल में शेयर करूँगी कि मैं आप कैसे बना सकते हैं आप लोग, और ज़्यादा क्वांटिटी में बना के आप लोग स्टोरेज भी उसको कर रख सकते हैं, रख सकते हैं, फिर लगा भी सकते हैं। ख़राब नहीं होता तेल। बाकी क्या आपके बच्चे को बहुत पुराना खांसी है, जुकाम है, जो हमेशा वो बबल जो सीने में जम जाता है, तो जी हाँ, ये तेल आप दिन में 2 बार लगाने से बच्चे को 1 बार सोते समय तो ज़रूर लगाएं। तो ये तेल लगाना जो मैं बताने जा रही हूँ, उससे अवश्य ही जड़ से ख़त्म कर देगा खांसी को। ये आप न्यू बेबी बॉर्न के लिए, जो जन्म लेते हैं, उनके लिए तो खास करके है। बाकी बड़े बच्चे को भी लगा सकते हैं, वो असर करता है लेट से। पर हाँ, बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये नेचुरल घर में बना हुआ है तेल। तो चलिए आज मैं बताती हूँ। जैसे आपने देखा, मैंने 4 टीस्पून मैंने सरसों का तेल लिया, शुद्ध। मैंने यहाँ के जहाँ पे तेल ये पिराता है, मैं वहाँ से मंगवाई थी। तो ये शुद्ध तेल है बिल्कुल। आँख के सामने में वो नज़र से पेड़ के दिया, जो भी कहते हैं। और चलिए मैं बताती हूँ मैंने क्या क्या लिया। 4 मात्रा के हिसाब से मैं फ़ोन सेट कर लूँ। हाँ, हो गया मेरा फ़ोन सेट। तो ये आप देख सकते हैं, मैं यूज़ करती हूँ बाबू की मालिश के लिए। ये 4 चम्मच तेल में ये 5 लहसुन की कलियाँ, और ये आधा टीस्पून है अजवाइन। तो इसे हम क्या करेंगे, तो इसको जो है हम, ये मैं बैक कैमरा करके आप सभी को दिखाती हूँ। ये जो है अजवाइन को मैं 5 मिनट के लिए, इसको 10 मिनट के लिए इसमें तेल में डाल के छोड़ दूँगी, ताकि ये पूरा अब्सॉर्ब कर ले अच्छे तरीके से। ये अजवाइन फूल जाए तेल में। करके इसको मैंने चढ़ा दिया है। देख सकते हैं साइड से वो थोड़ा थोड़ा गर्म हो रहा है। तो ये देख सकते हैं लहसुन की कलियाँ अच्छी तरीके से लाल हो गई है। ये भी बहुत ही ज़्यादा गर्म है। ये अजवाइन भी बिल्कुल लाल हो चुका है। देखिए, इसे ज़्यादा नहीं करना है, हमें ऐसे ही करना है। तो अब ये जब तक ठंडा होगा, इतने में मैं बाबू का कपड़ा उतार देती हूँ। फिर मैं अच्छे से उसको मालिश करके फिर उसको दूसरा कपड़ा डालूँगी। उसके बाद बस अब मैं ये बताऊँगी इस तेल को कहाँ कहाँ लगाना चाहिए, जो जुकाम में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। इसको कैसे मालिश करना चाहिए, तो आइए हमारे साथ बने रहिए आप लोग। अभी मैं कपड़ा उतार दिया है, स्वेटर मैं उतारने जा रही हूँ। इसकी बहन को देखिए क्या बना रखा है। बाबू बाबू बाबू, ये तो लड़की बन गया रे। हाँ, लड़की बन गया तुम। ये देख सकते हैं, पहले मैं पीठ की मालिश करती हूँ हमेशा से, जैसे मैं करती हूँ वैसे ही नॉर्मली करना है इसको। फिर कान के साइड में, अरे बाप रे, कान से तो कितना बाल अच्छी निकला रे। बाबू रुक जाओ ना, बस बंद कर। पूरा एक एक फिंगर में वो करना चाहिए था, तलवे में गर्माहट होती है। इससे आप भी अपने बच्चों को करें। बस, फिर क्यों घुमाती रहती है?
तो ये तेल मैंने सीना के लिए, वो जो कप बबल जो जम जाता है सीने पे, देखिए हल्का से, देखिए मैंने यहाँ पे डाल रखा है तेल, इसको ऐसे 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 ऐसे, ताकि गर्माहट की वजह से वो बबल लैट्रिन के द्वारा, छोटे बच्चों को तो ज़्यादा लैट्रिन के द्वारा निकलता है। फिर इसको हमें गला में, क्या हुआ रे? पूरा देखिए तेल पूरा पच गया ना। मालिश हो गया बाबू का, नहा धो के तैयार हो गया, खाना खिला दिए हैं। शिवांश का मालिश के बाद सब कुछ हो गया। छोड़ दे आलू, छोड़ दे। आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो पे कमेंट और लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।